बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दुआ कर मैं तमाम बहन भरा जी थे मन खुश रहन, बाद रहन तुम्हें शास्त्र मुस्कुरा रहे। अलहमदिल्ला मैं बिल्कुल ठीक ठाक हाँ। वीडियो शुरू करने पहले तमाम बहन भरा से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर लो। घंटे निशान बाड़ा ने बुलाया था क्या मना लिया नवी वीडियो तक आसानी पहुँच सके। तो सारा पहले सुबह ब खैर और माशाल्लाह नाश्ते वगैरह जो तैयार हो रहे हैं और जी नाश्ते बन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। और आज ये बड़े खुश ने क्योंकि इन्हें जी अज हफ्ते की छुट्टी है, सुबह इतवार की भी छुट्टी है क्योंकि अज वड़ियां क्लासां ने पेपर होने से, तो इस करके जो इन्हें छुट्टी है। अज नहीं हो पेपर नहीं। ओ दूसरे वड्डियां क्लासां दे पेपर खत्म हो जाते हैं, पहले कच्चे पेपर तुहाडे हो गए ने, हुण वड्डे पेपर करावे, ओ भी नहीं हो। चलो ठीक है, मैं तो इत्थे कह रहा सी रिश्के वाला अज इन्हां दे पेपर ने। अच्छा चलो, ओ निजाब फातिमा जी रो रही है सिर्फ चाह दी, पर चाह पक्के दी गल बने लेकिन चाह नहीं देनी, दूध ही देना ठीक है ना। चाय जी पक रही है, पक गई है, चल इन दुध। हाँ जी अलहमदुल्ला नाश्ता जरा कर लिया अम्मी अबू ने, बेगम साहब ने, बच्चे ने और चूचे भी जेडे ने मैं बाहर कढ़ते और इन्होंने जेडे ने खुराक भी पाती, तो दूसरे जेडे छोटे चूचे वह बैठे ने, तो बड़े जेडे ने इतने अज की दीवार मैं बंद कर रखने फिर जेडे ने छड़ांगे। और बेगम साहब ने जेडे ना काम सुबह सुबह काफ़ी सारा किया, एक तो नाश्ता वगैरह बनाया, फिर उठ के बर्तन वगैरह जेडे ने धोने वाले पैण, कपड़े वगैरह जेडे ने सारे उन्हें धो ले सवेरे सवेरे। और मैं भी जेडा ना कुआड़े का वजह टुट गया ना, ये जेडे ने सही किया, ਇਹਦੀ ਸਾਈਡ ਜੀ ਚੱਪਰਾਂ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਾਈਆਂ ਜੇ ਅਗਰ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਤੰਦੂਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸੁੱਕ ਗਿਆ, ਔਰ ਤੰਦੂਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਹੁਣ ਕੱਢ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸੁੱਕ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੁਆ ਕਰਿਆ ਸਾਡੀ ਪਹਿਲੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਆ, ਸੀਜ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾ ਤੰਦੂਰ ਆ, ਖੈਰ ਸਲਾਮਤੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾਵੇ ਟੁੱਟੇ ਨਾ, ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੁਣ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਵੀ ਕੱਢਣੇ ਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਲੱਕੜਾਂ ਟੋਕਣੇ ਆ। ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਦੇਰ ਕਰਾਂ ਕੱਪੜੇ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਧੋ ਲੈਂਦੀ, ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਬਰਤਨ ਵੀ ਧੋ ਲੈਂਦੀ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਤੰਦੂਰ ਕੱਢਾਂਗੇ ਔਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੱਕੜਾਂ ਵਗੈਰਾ ਟੁੱਕ ਲਵਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਟੁੱਕੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਦੋ ਅਤੇ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਟੁੱਕੀਆਂ, ਦੂਸਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਛੇ ਪਈਆਂ ਨੇ ਉਵੇਂ ਹੀ, ਅਤੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਟੁੱਕ ਲਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਜੇ ਰੱਖੀ ਜਾਂਦੇ ਔਰ ਡਿੰਗਰੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ ਟੁੱਕ ਕੇ ਬਾਲ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਵਾਲੀ ਡਿੰਗਰੀਆਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਬਾਲਣੇ ਆ, ਇਹ ਸੁੱਕਦੀਆਂ ਵੀ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਅਤੇ ਦੂਸਰੇ ਜਿਹੜੇ ਚਲੋ ਸੇਫ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜੀ ਨੇ ਬਾਲ ਲਵਾਂਗੇ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕਚਰਾ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਬਾਲ ਲਈਏ, ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੇ ਆ ਜੀ। ਤਾਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤਕਰੀਬਨ ਜੇ ਦੋ ਕੁ ਮੁੱਠੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਟੁੱਕੀਆਂ ਟੁੱਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਰੱਖ ਲਈਆਂ, ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਚਾਰ ਮੁੱਠੀਆਂ, ਇਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਕਰੀਬ ਤੰਦੂਰ ਨਾਲ ਕੱਢ ਲਈ ਆਪਾਂ ਸੁੱਕਾ ਪਿਆ। ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰਾ ਅਤੇ ਡਿੰਗਾ ਹੋ ਜਾਸੀ, ਪਸੀਨਾ ਦੋ ਮੁੱਠੀਆਂ ਟੁੱਕੀਆਂ ਲੇਕਿਨ ਬੜੀਆਂ ਔਖੀਆਂ ਟੁੱਕੀਆਂ। ਦੋ ਟੁੱਕ ਲਈਆਂ, ਦੋ ਹੋਰ ਚਾਰ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਟੁੱਕ ਲਈ ਸਾਂ। ਉਧਰੋਂ ਸ਼ਹਿਰੋਂ ਨਾ 15 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨੇ, ਹਾਂ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿਨ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ 4 ਹਫ਼ਤੇ ਹੋ, ਹਾਂ ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਪਰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਹੁਣ ਵੈਸੇ ਕੰਨ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਵਿੱਚੋਂ ਦਰਦ ਕੰਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜ਼ਖਮ ਨੂੰ, ਚਲੋ ਉਹ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਾ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿ ਵੀ ਉਹ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਦਾ ਨਾ ਲਿਆ, ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ 2-3 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਾ ਲਵੇ, ਲੇਕਿਨ 4 ਹਫ਼ਤੇ ਹੋ ਗਏ, ਚਲੋ ਠੀਕ ਕਰਾ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ, ਹਾਂ ਅੱਜ ਕਰਾਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਅੰਦਰੋਂ ਜ਼ਖਮ ਜਿਹੜਾ ਖਰਾਬ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਹਾਂ ਦਰਦ ਇਤਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਕੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਹੁਤ ਗਣੀ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ। ਚਲੋ ਠੀਕ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਪਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਤਕਲੀਫ ਹੋਣੀ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਸੋਚਣਾ ਵੀ ਉੱਧਰ ਜਾਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੰਦੂਰ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕੱਢ ਲਈਏ। ਦੂਸਰੀਆਂ ਤਾਂ ਲੱਕੜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਿਰਫ 4 ਰਹਿ ਗਈਆਂ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਨੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਟੋਕਰੀਆਂ ਇੱਕ ਬਾਲੀਆਂ ਨਾ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਨੇ ਇਹੀ ਟੋਕ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਨੇ ਆਪਾਂ ਲੱਕੜਾਂ ਬਾਲਣੀਆਂ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹ ਵਾਲੀ ਲੱਕੜਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਆਪਾਂ ਬਚਾਈਏ ਸਰਦੀਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਬਾਲਣ ਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਮਹੀਨਾ ਕਿੰਨਾ ਤਾਂ ਕੱਢੀਏ, ਬਾਕੀ 2 ਮਹੀਨੇ ਜੇ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਲੱਕੜਾਂ ਦੇ ਕੱਢ ਲਵਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਵੀ ਮੁੱਲ ਆਪਾਂ ਨਾ ਲੈਣੀਆਂ ਪਵੇ, ਸਰਦੀ ਆਈ ਬਹੁਤ, ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਤੰਦੂਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੱਢ ਲਈਏ। ਹਾਂਜੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਤੰਦੂਰ ਕੱਢਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ, ਫੈਮਲੀ 'ਚ ਨਿਕਲ ਜਾ, ਮੇਰਾ ਲਿਖਤਾ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦਾ। ਔਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੀ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਨਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਔਰ ਤੰਦੂਰ ਜਿਹੜਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ।
और आज सारे बहना भाई कमेंट करके जरूर दसना तंदूर निकलता तुहानू किस तरह लग्या, क्योंकि बिल्कुल जिहड़ा आराम नाल नॉर्मल जिहड़ा निकल गया। इंशाल्लाह सफाई जिहड़ी मैं सारे पहले कर लवां। हाँ जी अलहमदुल्ला हूँ जिहड़ा ना सारे टोटल भी कर लिया सारे पहले सफाई, और अज जिहड़ा ना मैं बहुत ज़्यादा खुश हाँ, क्योंकि समझ लो कि मेरी पहली कामयाबी है, क्योंकि माशाल्लाह पहला तंदूर जिहड़ा ना साफ सुथरा और बिल्कुल ईजीली जिहड़ा ना निकल गया, और ये जिहड़ा ना घर लावांगे ते दूसरा जिहड़ा ना हूँ मतलब कि बनावांगे वेचण वाले भी माशाल्लाह, और निकल ही बहुत आसानी गया। दूसरे तंदूर जो रंबे ना जो कढ़ने पैंदे हैं, लेकिन जो बिल्कुल आसानी ना जो तंदूर निकल गया। और जी माशाल्लाह लकड़ा का काम जो खत्म हो गया, बाकी बैर का काम जो कल शुरू करने इधरों दवाई जी लैके आ जाने फिर आके जो बैर का काम करना है। तुम अक्सो उत्थे पंजे लगे ही जा रहे करता नहीं पा, लेकिन जो काम काफ़ी सारा दूसरा लकड़ा से जो दो तीन दिन लग गए। मैं अंदर आ गया, मैं क्या बाहरली साइड फसलों वगैरह जो नज़ारा तुम दिखा दी है, क्योंकि माशाल्लाह इन्हों जो हाथ लग गए और सब्जा जोड़ा ना साढ़े को पहले वाला लाओ तो जो दूर हो रहा तो फिर जो पिछों शताला जोड़ा ना वो फुट पवेगा, क्योंकि हूँ जो सारा टोटल जी फसल पहले वाली वाढ़ छड़न के दूसरी जी फिर फसल तैयार होगी पिछों शताले की, और सारे पिंड का व्यू जोड़ा ना इतों नज़र आता टोटली। ओ सामने जोड़ा ना स्कूल खड़ा, ओ सामने जेड़े साढ़े पिंड की बिजली खड़ी है टूवेल, उधर जेड़ी सब्जियां वगैरह गड्डी हुई हैं, तो इंशाल्लाह सुबह जेड़ा जाके उनका विजिट जेड़ा ना करना भी केड़ी केड़ी सब्जी जेड़ी गिना गड्डी हुई है। और जी बच्चे जेड़े ना छुट्टी इंजॉय कर रहे हैं, तो नुमान साहब और जेड़े ना मकैनिक कर रहे हैं, इनू की मसला की बनया ढिला हो गया। अच्छा हूँ टाइट कर रहे हो, ये चैन है ना, ये चैन का नट है। हाँ अच्छा ठीक है, आज कर लवेंगे सही, फिर हो गया है। हाँ। अच्छा ए इन्हें वड्डी चाबी पवेगी है ना इन्हें नट्टा ना अगला है इधर ठीक है दो में कस लेनी दो में ए तू तू ए ठोक ठोक के तू कर ले कस के। अच्छा ओके दो दो फिर तू तो पूरा मिस्त्री बन गया है, क्या बात है। लेकिन हूँ चला इधर ना खेडनी इधर पईयां ने कड़ियां, क्यों कड़ियां जड़ी ना अज रंग करूँगा ना, तो इस साइड से जी कड़ियां पईयां तो उधर परे परे साइड से खेडे अज, और चूचा ने मैं क्या भी आटा जो पा देिए, बाकी बदाम वगैरह की तो गुंजाइश को नहीं, बदाम खवाई आ लेकिन क्योंकि इन मैं मक्की और कणक जी पाई है वो नहीं खा रहा, आटा जोड़ा ना फिर भी खा लिंदा हिल जाएगा आस्ते आस्ते, हो सकता कुकड़ा के बिचों पिछड़े हो करके इंज कर रहा, लेकिन आस्ते आस्ते जो ना ठीक हो जाएगा, बाकी बीमार वगैरह कोई नहीं बिल्कुल तंदुरुस्त है, किसी किस्म की कोई बीमारी वगैरह कोई नहीं, और माशाल्लाह बिल्कुल सेहतयाब है। हाँ किधरे भी नहीं जाना, किधरे भी नहीं जाना, बस सुबह तेरी आज़ादी है, क्योंकि दो दिन इन्हों में ढकया सी दो तीन जहाँ एवं ही ढक के रखना, उस तो बाद जी तेन आजादी और तंदूरी की जी मुठ वगैरह जी मैं बना लवा, क्योंकि हूँ जो अठर गई है, क्योंकि शाम तिकर जो फिर बिल्कुल जी सुक जानी है, इस करके जो टाइम सिर ही जरा बना लें, और इंशाल्लाह आज का यह वाला विलाग ही जरा छोटा जहा इत खत्म कर रहा, क्योंकि मैं जरा हूँ चलिया फिर बेगम जी दवाई लेवे डॉक्टर ने कहा से तीन हफ्त बाद जो चैकअप फिर कराना, तो वो जो करा के फिर जो आ जाए भी, क्योंकि बस आन जाने करना उतो टाइम तो जो कोई नहीं लगना, तो इंशाल्लाह मिलने किसी नैक्स अच्छे सच्चे विलाग के, और अगर कोई मेरा बहन भाई राबता करना चाहे तो मेरा इंस्टाग्राम बनया हुआ इजाज विलेज विलोक के नाम से, तुम उत्थे आ वॉइस मैसेज जरिए जी गलबात कर सकते हो, और अपना ढेर सारा ख्याल रखा से इन्होंने दुआवों के नाल दो इजाजत अल्लाह हाफिज़।